हरे कृष्णा। तो आज हम लोग फर्स्ट चैप्टर जो है करने वाले हैं ABC के बाद, जिसमें हम लोग साउंड सीखेंगे। अल्फ़ाबेट्स के साउंड्स क्या हैं, जैसे A का साउंड अ है, B का साउंड ब है, C का साउंड स और क है। ऐसे कई ऐसे लेटर्स हैं जिनके दो साउंड्स निकलते हैं। तो ध्यान से देखिएगा ये वीडियो, ये फर्स्ट चैप्टर है जिसमें हम लोग आगे साउंड सीखेंगे, मतलब किस अल्फ़ाबेट की क्या आवाज़ आती है, कौन सा अक्षर जो है किस अल्फ़ाबेट से लिखा जाता है। जैसे सी में क भी होता है, सी मीन्स कैट भी होता है, सी मीन्स सीमेंट भी होता है। तो ऐसे हमें बहुत ध्यानपूर्वक ये वीडियो देखेंगे तो आगे चल के हमारी कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। तो चलिए देखते हैं ये वीडियो। ए साउंड ए होता है, बी ब होता है, सी क, डी द, ई ए, एफ फ, जी ग, एच ह, आई ई, जे ज, के क, एल ल, एम म, एन न, ओ अ, पी प, क्यू क, आर र, एस स, टी त, यू यू, वी व, डब्ल्यू व, एक्स एक्स, वाई य, जेड ज। इसके बिना और भी बहुत सारे लेटर्स हैं जिसमें दो साउंड्स निकलते हैं, जैसे ए ई आई ओ यू का तो निकलता ही है, क्यू का भी निकलता है। वो हम आगे वाले लेसन्स में सीखते जाएंगे साथ साथ। ए फॉर एंजल, ए एंजल, अ अर्जुन, बी फॉर ब बलराम, सी फॉर क काओ, काओ मीन्स गाय, डी फॉर द दामोदर, भगवान श्री कृष्ण का नाम है, ई फॉर एकादशी, व्रत, एफ फॉर फ्रूट, फ्रूट मीन्स फल, जी फॉर गोवर्धन, पर्वत, एच फॉर हनुमान, आई फॉर ई इंद्रदेव, वर्षा के देव, जे फॉर जगन्नाथ, बलदेव और सुभद्रा मैया के साथ, के फॉर कृष्णा, एल फॉर लैम्प मीन्स जोत, एम फॉर माधव, भगवान श्री कृष्ण का एक नाम, एन फॉर नरसिम्हादेव, ओ फॉर ओम, ओम भगवान के नाम की ध्वनि, पी प पार्वती, माता पार्वती लॉर्ड शिवा की पत्नी, क्यू क्वधे, जस्टिस के देवता, आर फॉर राधा रानी, एस स श्याम सुंदर, टी त तुलसी, ट टाइम, यहाँ ट और त दोनों आएंगे, यू य उधव, वी व वृंदा, डब्ल्यू विड, विड मीन्स बहुत ही दयालु, एक्स एक्स मीन्स जो फुल ऑफ विजडम, वाई यशोदा, मदर यशोदा, जेड जरवीन मीन्स बहुत एक्सपर्ट। अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ जिनको इनकी ज़रूरत है। थैंक यू सो मच। हरे